लगभग 1500 के आसपास होता है। अब पंगा ये है पानी की स्पेसिफिक हीट बहुत हाई होती है, यानी पानी के अंदर टेम्परेचर को इंक्रीज करना काफी मुश्किल है। तो क्या पानी के अंदर वेल्डिंग होगी? पहले मैंने ट्राई किया, ऑब्वियस सी बात है मैं तो नूब हूं भाई, तो मुझसे तो ट्राई हुआ नहीं। ताकत लगने के बजाय ये टूटे जा रहा था, लेकिन ये लग तो रहा था कि वेल्डिंग हो सकती है। फिर बारी होती है हमारे प्रोफेशनल भैया की, और भैया ने पानी में आके ही आग लगा दी और वेल्डिंग कर दी। भाई साहब टाका बिल्कुल भिड़ चुका है, यानी पानी के अंदर वेल्डिंग करना बिल्कुल पॉसिबल है। तो भैया एक लाइक भैया के लिए तो बनता है भाई।